हाँ ये देखें ज़बरदस्त चिकन है जी। अनार अनार है। हाँ जी वाह। नहीं इस दफ़ा अनार भी अच्छे लगे। पिछली बार तो एक आध कोई दाना लगता था। नहीं अनार पिछली दफ़ा भी काफ़ी थी, बच्चा तोड़ लाए थे। अच्छा वो पारेदार हाँ वो आने नहीं देता किसी को। तो इधर भी नहीं आ दे हाँ। ऐसे कोने ते मंडी होंदी पिछली बारी बच्चा तोड़ लाए। अच्छा किया, ये तो फिर फ़ायदा हो गया ना। ये फायदा हो गया। हाँ करें जी। स्वीट पोमीग्रेनेट्स। My homegrown pomegranates. There are two varieties. One is the white one, which looks like this from inside, and other one is a red. It is a red from inside. So we have two varieties. One is white one. This is called Alipur variety, and the second one is Tarnab variety, red angel.